सोचो, अगर तुम हर बार अपनी छींक को रोक लो, कूल लगता है या डेंजरस हो सकता है। एक छोटी सी स्नीज को रोकना तुम्हारे बॉडी के लिए शॉक बन सकता है। जब तुम छींकते हो, हवा 150 किलोमीटर प्रति घंटा से भी फास्ट बाहर निकलती है। ये तुम्हारे बॉडी का नेचुरल डिफेंस है, जर्म्स को बाहर निकलने के लिए। लेकिन अगर तुम स्नीज को रोक देते हो, तो ये प्रेशर बाहर नहीं जाता, बल्कि अंदर ही फैल जाता है। इससे क्या हो सकता है? ईयर डैमेज, ब्लड वेसल्स बर्स्ट और रेयर केसेस में थ्रोट इंजरी भी हो सकती है। मतलब एक छोटी सी स्नीज को रोकना भी रिस्की हो सकता है। इसलिए नेक्स्ट टाइम जब स्नीज आए, उसे रोकने की जगह सेफली रिलीज करो।